देखिए मेरे हाथ में है देसी गाय का शुद्ध घी। अब वैसे तो देसी गाय के शुद्ध घी के न जाने कितने फायदे हैं और आयुर्वेद में तो इसका बहुत ज़्यादा उल्लेख है। राजीव भाई ने भी इसके बारे में बहुत कुछ बताया है, लेकिन अभी हाल ही में एक बहुत ही गजब का अनुभव स्वस्थ समृद्ध परिवार के पास आया। तो मैंने सोचा कि चलिए इस वीडियो के माध्यम से आपको भी बताते हैं। हो सकता है कि ये जो समस्या इस वीडियो में डिस्कस कर रहा हूँ, आप में से भी कोई व्यक्ति या आपके परिवार में कोई जूझ रहा हो, तो सिर्फ मात्र इस छोटी सी चीज़ से उस समस्या से निजात पा सकते हैं। कौन सी है वो समस्या? समस्या है खर्राटे लेना। अब देखिए, खर्राटे की समस्या बहुत सारे लोगों के लिए, खुद के लिए तो इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती है, बल्कि उनके आसपास सो रहे और लोगों के लिए बहुत बड़ी समस्या बन जाती है। तो ऐसे में खर्राटे की समस्या, अगर बहुत ज़्यादा खर्राटे लेता है कोई भी व्यक्ति रात में सोते समय, बहुत पुरानी से पुराना अगर ये समस्या है, तो आपको करना क्या है? आपको देसी गाय के इस घी की 2-2 बूंद आप नाक में डाल करके सोएं। एक एक या 2-2 बूंदें डाल करके रात में जब देसी घी की डालकर सोएंगे, तब आप उस रात पाएंगे कि जो आपको बरसों से खर्राटे की समस्या थी, वो बड़े जादुई तरीके से दूर हो गई और आप उस रात खर्राटे नहीं लेंगे। अभी मैं एक अनुभव सुनाना भी आपको चाहूँगा, ताकि आपको यकीन हो जाए कि देखिए कितना चमत्कारिक ये देसी घी होता है देसी गाय का। वो अनुभव आप इस वीडियो में ही सुनेंगे। एक महिला थी, उनको 2-3 साल से खर्राटे की समस्या थी। कैसे ठीक हुआ वो आप खुद सुन लीजिए, और इसके बाद फिर मिलेंगे किसी अगली वीडियो में। आदरणीय भाइयों को वंदे मातरम। हमारा एक अनुभव बताना चाहेंगे आपको। एक महिला है जिसको पिछले 2-3 सालों से खर्राटे की आदत थी। रात में बहुत खर्राटे चल रहे थे, लेकिन फिर हमने दीपक भैया से बात की। उन्होंने हमें बताया गाय का घी गुनगुना करके रात में दोनों नाक में एक एक बूंद डालें। आज उनको 1 हफ्ता हो गया है, बहुत आराम है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भाई राजीव दीक्षित जी के स्वप्न स्वस्थ, समृद्ध, स्वदेशी, स्वावलंबी, स्वाभिमानी परिवार, समाज एवं राष्ट्र के निर्माण में एक पहल। आप सब भी अपने अपने जीवन में भाई राजीव दीक्षित जी के व्याख्यानों को अवश्य सुने एवं प्रचार प्रसार करें। स्वस्थ समृद्ध परिवार के चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करें, जिससे सफल एवं सरल घरेलू उपचार, परिणाम और अनुभव प्राप्त कर आप अपना विश्वास तथा ज्ञान बढ़ा सकें। अन्य आवश्यक जानकारियों हेतु डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवश्य पढ़ें। साथ ही किसी भी घरेलू चिकित्सकीय परामर्श हेतु भाई राजीव दीक्षित जी के एकलव्य रूपी शिष्य भाई गोविंद शरण प्रसाद जी, बहन मोनिका साहू, बहन ज्योति गुप्ता, होम्योपैथी चिकित्सक डॉक्टर वेद प्रकाश जी से व्यक्तिगत व्हाट्सएप संदेश पर संपर्क कर सकते हैं। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।